नमस्कार भाई दोस्तों मुसीबत एक तरफ से आए ना तो उसका तो आदमी मुकाबला कर सकता है भाई एक तरफा मुसीबत है इसका मुकाबला कर लेंगे लेकिन जब चारों तरफ से मुसीबत आती है ना उसका मुकाबला नहीं कर पाता कोई चाहे कोई जीरो पॉइंट पाँच छः हो या कोई भी हो उसका मुकाबला करना इतना आसान नहीं रहता है और मुसीबत तो कई तरफ से आ गई कनाडा से भी आ गई अमरीका से भी आ गई चाइना से भी आ गई और रशिया से भी आ गई चारों मुसीबतें एक साथ हमने तो पहले कहा था कि ब्रह्मांड गुरु को कनाडा नहीं जाना चाहिए उधर से पन्नू ने वीडियो बनाकर धन्यवाद जारी कर दिया कनाडा के प्रधानमंत्री का क्यों धन्यवाद बोलिया किस लिए धन्यवाद बोलिया ये भी एक बड़े सस्पेंस का विषय बना दिया उसने धन्यवाद बोलिया बताएंगे उन्होंने वीडियो बनाकर क्या बोलिया लेकिन उससे पहले आपको पिछली दो तीन बातें याद दिला देते हैं ये सबको पता है कनाडा में कौन से सवाल हो पत्रकारों ने खुद मार्क कौरनी साहब को फंसा लिया है कनाडा के पत्रकारों ने काश कि वहां पर भी भाई भांड मंडिया और उसके दलाल होते तो नहीं फंसते कर्नी साहब साहब को बोले बोले प्रधानमंत्री मोदी को क्यों बुलाया पत्रकारों का सवाल है क्यों बुलाया वो यहाँ के एक नागरिक की हत्या के अंदर शामिल उसको क्यों बुलाया जबकि यूक्रेन यूक्रेन का भी तो यूक्रेन रूस का युद्ध चला हुआ है यूक्रेन वाले को पहले ही बुलाया दिया हुआ है है अब हमारे वाला गुरु जाने के लिए तैयार लेकिन हमारे को लगता जाएगा पहले अमेरिका से न्यौता नहीं आ रहा था जब न्यौता आ गया अमेरिका से तो एस जयशंकर साहब को भेज दिया कोई बात नहीं रशिया से न्यौता आया विक्ट्री परेड का वहां पर नहीं गए गए नहीं वहां पर क्योंकि चुनाव का माहौल चला हुआ था अब कनाडा से इन्विटेशन आया और वहां सामने पर ले ट्रंप बैठा हुआ है पंद्रह से सत्रह जून तक चलेगा जी सेवन सम्मेलन पंद्रह से सत्रह जून तक और अठारह जून सत्रह जून की शाम को से लेकर अठारह जून को ऐसी ऐसी खबरें निकल के सामने आएंगी भाई ये क्या हुआ जैसे अमेरिका में गए थे ना डेलीगेशन कहा था डस्टबिन के पीछे कौन छुप रहा था कुछ वीडियो बता रहे में वायरल हो रहे हैं कोई डस्टबिन के पीछे छुप गया था जब तक सुरक्षा गार्ड नहीं आए थे कोई डस्टबिन के पीछे छुपा हुआ था बहुत बड़ा नेता बताया हालांकि वो का, नेता कांग्रेस का बता रहे हैं अभी तक तो आगे पता नहीं कौन सी पार्टी में जाएगा वो डस्टबिन के पीछे क्यों छुपया हुआ था इस सवाल का जवाब कोई देना छुपया था या नहीं छुपया था यह भी बता देना थोड़ा जनता को पता लग जाए कैसे चपले छोड़कर डस्टबिन के पीछे छुपना पड़ता है और ट्रंप पहले तैयार बैठा हुआ है एक तो वहां पर मुसीबतें इतनी बड़ी बड़ी पहले बैठी हुई है मेलोनी पहले बैठी हुई है मेलोनी के नाम के जो मीम बनाए थे ना इ, सस्ते चिंटू मिंटू ने मीम बनाए थे मेलोनी के प्रधानमंत्री मोदी साहब के वो मीम अब तुम्हारे को नुकसान देंगे और मेलोनी ऐसे सवाल दागती है समझ में ना आए एक तो अनपढ़ ऊपर से सभी इंग्लिश बोलने वाले समस्याएं तो यहाँ पे खड़ी होंगी ना समस्याएं एक दो नहीं समस्याएं कई खड़ी होंगी और ये समस्याएं इतना विकराल रूप ले जाएंगी कि किसी की समझ में नहीं आएगा क्या जवाब दे क्या जवाब ना दे उधर से हरदीप सिंह निजरवाला केस ओपन हो लिया है बना तो हम तो सवाल करेंगे हरदीप निजरवाले केस में मोटे मोटे प्रीपेर होगा जाना उधर से वखवादी नेता या जो भी तुम बोलते हो आतंकवादी नेता बोलते हो या खालिस्तानी नेता बोलते हो गुरपत सिंह पन्नू पन्नू ने वीडियो जारी किया बायदा वीडियो बना के उसने बोला कि बहुत बहुत धन्यवाद कनाडाई प्रधानमंत्री मोरख कौर साहब साहब का पूर्व सेंट्रल बैंक गवर्नर का जिन्होंने हमें एक ऐसा मौका दिया कि ग्लोबल लेवल के ऊपर हम अपनी आवाज उठा सकते हैं ग्लोबल लेवल के ऊपर जो 2023 में अठारह जून 2023 में शहीद हरदीप सिंह निजर भाई की जो हत्या की गई थी उसका सवाल उठाएंगे और प्रधानमंत्री मोदी को घेरा जाएगा उनसे सवालों के जवाब लिए जाएंगे और बोला ये बहुत बड़ा मौका मिला हमारे को कनाडा के प्रधानमंत्री साहब की वजह से कहीं इतना लेट फोन इसलिए तो नहीं आया था अगर आया था तो हमारे को नहीं लगता फिर ब्रह्मांड गुरु जाएंगे ना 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 सवालों का सामना हम कभी करते ही नहीं ना हम सवालों के जवाब देते हाँ अगर उनको सवाल पूछने हैं गुरपंत पन्नू चाहे सामने कोई भी अगर सवाल पूछने है तो ये पूछना आप आम काट कर खाते हो चूस कर खाते हो आप जेब में पर्स क्यों नहीं रखते ऐसे सवाल करने हो तो ठीक है हमारा बड़ा गुरु ऐसे सवालों का सामना करने के लिए बिल्कुल तैयार है क्योंकि बायोलॉजिकल पैदा नहीं है वो ऐसे सवालों का सामना करने के लिए बिल्कुल तैयार है लेकिन अगर सवाल ये किए कि हरदीप सिंह निज्जर के हत्याकांड में तुम्हारा क्या हाथ है तो देखो फिर उसके बाद हमारे पर गुरु के पास कोई ज्ञान नहीं है कोई ज्ञान नहीं है और इंग्लिश उसको वैसे नहीं आती है सवाल पूछना हिंदी में पूछना और सवाल भी ऐसे पूछना कि आपके अंदर आपके चेहरे पर इतना तेज कैसे है फिर वो बताएगा मैं पसीने से अपना मुंह पूछ लेता हूँ ऐसे ऐसे सवाल करना वैसे नाप दिया भानमंडिया के दलालों को पहले ही नाप दिया अमेरिका ने पहले ही ए बी पी आज तक फलानी न्यूज ढिकानी न्यूज उनको पहले ही नाप दिया अमेरिका ने कि वो आ ही नहीं सकते वहां पे अब वो नहीं आ सकते और वो गुरपंत पन्नू पहले अपने बंदे लेके बैठा हुआ है क्योंकि वो कनाडा का नागरिक है वो कनाडा का भी नागरिक है वो अमेरिका का भी नागरिक है उसके लिए तो खुद बोल दिया था विदेश मंत्री साहब ने अमेरिका के ने कि हमारे देश का नागरिक है कुछ भी बोल सकता है कुछ भी बोल सकता है अगर वो कुछ भी बोलने में सवाल करने लगा तो मुसीबत तो बड़ी होने वाली है भाई भगवान बचाए फिर तो भाई ब्रह्मांड गुरु को पता नहीं कैसे बच पाएगा तो वैसे मैंने सुनने में आया कि तुम आवान आवान बहुत से से। ब्रह्मांड गुरु की जान छूटे या ब्रह्मांड गुरु को बोल दो जाए ही ना नहीं गया तो फंस गया क्योंकि मंडियों के दलाल दो तीन दिन से लगे हुए हैं ये देखो कनाडा जाएंगे प्रधानमंत्री जी ये होगा वो होगा फलान होगा डिमकान होगा और खुद साहब ने बोलिया है।, है सवाल करने कर सवाल बोला नहीं कर रहा चेक कर सकते मार का वीडियो है हम वीडियो ना किसी का वीडियो नहीं दिखाएंगे क्योंकि वीडियो दिखाने के ऊपर तो बड़े बड़े एक्शन लेने लगे यूट्यूब हम वीडियो नहीं दिखाएंगे सुना भी नहीं रहे हम वो वीडियो और बोल लो देखो जाके मारकोनी साहब के ट्विटर अकाउंट के ऊपर है मोदी साहब के ट्विटर अकाउंट के ऊपर खुद मोदी साहब की पोस्ट है हालांकि चाहे मोदी साहब ने नहीं लिखी हो किसी और ने लिखी हो इंग्लिश में पोस्ट है तो किसी और ने लिख दी होगी कि कनाडा का इन्विटेशन मिला हम जाएंगे जी श्यवन सम्मेलन के अंदर मुकरना मत इन बातों से देखो या उनके ट्विटर के ना स्क्रीन ले लो फिर बाद में मुकरेंगे या पता नहीं भाई इंसान है यार इंसान के अंदर शो हरी बीमारी हो जाती है शो काम हो जाते हैं प्रधानमंत्री हैं कोई निठल्ले आदमी तो है नहीं हज़ार काम हो सकते हैं बिहार चुनाव भी है काम तो बहुत हो सकते हैं लेकिन विदेश यात्रा छोड़ भी नहीं सकते अब इस विदेश यात्रा को ले भी नहीं सकते वो सामने बैठे हैं उन्होंने तो डेलीगेशन को घेर लिया था अमेरिका में डेलीगेशन ने मुश्किल से जान बचाई थी कोई डस्टबिन के पीछे छुप रहा था कोई कहीं छुप रहा था पतल चाट अकेले खड़े रह गए चलो पतल चाटों को दोनों तो ने छोड़ दिया जाओ तुम्हारी कोई गलती नहीं है आइंदा इनके साथ मत आना आइंदा साथ मत आना अब ये तो मुसीबत होगी भाई वहाँ पे ट्रम्प साहब भी बैठे हो सभी बैठे हुए हैं और रशिया वाला पहले तैयार बैठा हुआ पुतिन पुतिन बोला मैंने इन्विटेशन दिया था तू आया नहीं अगर फिर ट्रम्प भी पूछेगा तो ना रिक्वेस्ट करके इनविटेशन मांग गया था और फिर तू आया नहीं क्यों नहीं आया यार ट्रंप साहब को लाल आंखें दिखा के मोदी साहब ये बोलेंगे कैसे बोल दिया तूने मैंने शीज फायर करवाया था बोल सकते हैं हमारे प्रधानमंत्री साहब हैं इतने बड़े इंडिया देश के प्रधानमंत्री हैं बोलेंगे अंधभक्तों को पूरा यकीन है लाल आँखें दिखाएंगे ट्रंप को लेकिन कहीं पीढ़ी ना पड़ जाए ये थोड़ा ध्यान रखना हमारे को थोड़ा डाउट होता है भाई डाउट हो रहा है डाउट इसलिए होता है क्योंकि छोटी छोटी आंखों वाले गणेश जी बोल सकते चाइना का चय नहीं बोल पाते समस्या यहाँ पे कई प्रकार की है अभी तक तो मोदी जी साहब का कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट भी नहीं आया है कि ट्रम्प झूठ बोल रहा है और उसने तो अदालत में सबमिट करा दिया कि मैंने सीज फायर करवाया है कुछ तो गड़बड़ है दया पता करो गड़बड़ कहाँ पे है गड़बड़ कुछ तो है अंदर खाते बड़ी गड़बड़ है ऊपर से अगस्त भी आने लग रहा है अगस्त भी तो नजदीक आता जा रहा है ना कई समस्याएं एक साथ आ गई हैं इन समस्याओं से कैसे निपटा जाए यहाँ ये सस्ते तिलम बात चिल्लाते रहते हैं ब्रह्मांड गुरु एक बोलता है देखो मेरी मोदी के साथ और आरस के प्रमुख के साथ संग। उनका कुत्ता बोल दिया मैं खुशकिस्मत हूँ वो नकली जो सिंह बनिया बैठा है नकली धब्बा है जो सिखों के नाम पर वो वो बोल रहा मेरे को खुशी होती है मेरे को उनका कुत्ता बोला अबे तेरे से भी नीचे औकात है इनकी बाहर निकल के देख वर्ल्ड की बड़ी हस्तियां अगर इतनी बड़ी हस्ती है तो मोदी साहब कनाडा जाएंगे और मोदी साहब ट्रंप को ला ला दिखाएंगे मोदी साहब ट्रंप से सवाल करेंगे तूने बोला कैसे तब हम मानेंगे कि हाँ सचमच छप्पन इंची है उसके बाद है ना कभी हम मोदी साहब के खिलाफ नहीं बोलेंगे लेकिन आंखों में आंखें डालकर ट्रंप से सवाल करना पड़ेगा तूने कैसे बोला सीज फायर मैंने करवा दिया तब मान जाएंगे हम अंधभतो पाओ पाओ को बोलो एक बार ऐसा बोल के दिखा देंगे आप लोगों की क्या राय इसके बारे में पन्नू तो नहीं छोड़ेगा अपनी राय रखना आप इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब आधा सच वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेलाइको को जरूर बना दोस्तों दीपक पौजी यूट्यूब चैनल बात आकर सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की है गज के आंखो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह